मैंने कुछ शायरी लिखी है परदेश में रहने वालों के लिए, सुनिएगा जरूर। कि सोचा था खुशियों से दामन भर लूंगा 2 पैसे कमाकर, मगर यहाँ तो हर दिन कटता है तन्हाई में से शक्कर। घर की चौखट छोड़ आया था कुछ सपने आंखों में लेकर, परदेश की गलियों में भटका अपनी तकदीर को लेकर। भीड़ में रहकर भी तन्हा हूँ, ये दर्द सुनाऊं तो किसे सुनाऊं, अपने ही